अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विद ऐश। आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, खांसी रुक नहीं रही है, एक साथ जो शुरू होती है खांसी तो फिर जल्दी से नहीं रुकती, तो इसके लिए आपने करना क्या है। गुड़ का मौसम है, ठीक है, बहुत फ़ायदेमंद है, बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं गुड़ खाने के। आपने गुड़ ले लेना है थोड़ा सा, और जो है हल्के से चूल्हे पे ना आपने इसे हल्का सा गर्म कर लेना है। हल्का सा गर्म करके सेक के जब ये नीम गर्म सा हो जाए तो आपने इस गुड़ को खा लेना है। छोटा सा खाएंगे, छोटा सा टुकड़ा, ठीक है, और इससे जो आपकी खांसी फ़ौरन रुक जाएगी।